हेलो दोस्तों, आज हमारे पास है ये ब्लूटूथ स्पीकर जिसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसमें ना तो आईसी बदलनी पड़ेगी और ना ही कार्ड बदलना पड़ेगा। किसी भी कंपनी का ब्लूटूथ स्पीकर हो, बिना कार्ड बदले, बिना आईसी बदले और साउंड की प्रॉब्लम का समाधान कैसे करें, आज की इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूं। तो अब मैं इसे खोल लेता हूं और खोल के आपको दिखाता हूं कि इसमें क्या है। तो मैं अब इसके स्क्रू खोल रहा हूं। मैंने स्पीकर को खोल लिया है। अब मैं एक बार आपको ऑन करके और दिखाता हूं। ये मैं इसे ऑन करता हूं तो ये स्विच ऑन कर दिया। ये देखो दोस्तों, बत्ती जल रही है पर आवाज़ नहीं आई। इसमें साउंड की समस्या है। ये देखो, इसकी साउंड की ऐसी फूकी हुई है, तो साउंड कैसे आएगा। तो दोस्तों, ये आईसी तो अब मार्केट में मिलने वाली नहीं। तो कार्ड बदलने से अच्छा है कि अपन इसमें 5 वोल्ट का मॉड्यूल लगा देते हैं जो 5 वोल्ट से ऑपरेट हो। तो अब अपन इसमें ये मॉड्यूल लगाएंगे। यहाँ पे लगेगा ऑडियो इन लेफ्ट, ग्राउंड, राइट। ये है सप्लाई के 5 वोल्ट और ये माइनस का न्यूट्रल। यहाँ पे लगेंगे स्पीकर लेफ़्ट और राइट। मैंने इसकी आईसी निकाल दी है। आईसी मैंने इसलिए निकाली है क्योंकि आईसी इस पे लगी रहेगी तो कुछ तो वोल्टेज कंज्यूम करेगी। अगर वोल्टेज कंज्यूम करेगी तो बैटरी जल्दी डाउन हो जाएगी, इसलिए मैंने आईसी को निकाल दिया है। अब अपन करते हैं मॉड्यूल के कनेक्शन। तो मैंने सबसे पहले लिया है इसका 5 वोल्ट पॉजिटिव वाला। ये वायर अपने को लगाना है स्विच ऑन होने के बाद में, जिस पॉइंट पे वोल्टेज आए, क्योंकि अपन इसे डायरेक्ट वाले पे लगा देंगे तो बैटरी को जल्दी ये ऑन रहेगा तो बैटरी जल्दी ख़त्म हो जाएगी। तो मैंने पॉजिटिव वायर लगा दिया है स्विच ऑन होने के बाद में। अब ये स्पीकर के वायर हैं, तो अब मैं इन स्पीकर के वायर को भी लगा लेता हूँ। ये जो होल दिख रहे हैं ये पॉइंट है स्पीकर के वायर के। तो अब इन दोनों स्पीकर के तार को इन पॉइंटों पे लगा देंगे। एक वायर हो गया, दूसरा वायर लगा देते हैं। ये मैंने स्पीकर के दोनों वायर लगा दिए हैं। ये देखो अच्छे से लग गए। ये दोनों वायर हो गए स्पीकर के वायर कंप्लीट। अब लगाएंगे इसमें ग्राउंड का वायर। तो ये मैंने ग्राउंड के लिए वायर लिया और मॉड्यूल पे जो वोल्टेज इनका था पॉइंट, एक न्यूट्रल एक फेज, तो ग्राउंड वाले पे मैंने इसे लगा दिया है। और इसको, ये यूएसबी का जैक है, यूएसबी के जैक पे ग्राउंड कर देंगे। अब मैं मॉड्यूल के ग्राउंड वायर को यूएसबी के जैक पे ग्राउंड कर देता हूँ। ये मैंने कर दिया वायर को ग्राउंड। ये ग्राउंड हो गया है। तो 2 तार ये हो गए नेगेटिव और पॉजिटिव। 2 तार स्पीकर के लगा दिए। अब वायर बचता है ऑडियो इन का। तो उसके लिए मैंने ये एक और वायर लिया और इसको जो ये लेफ़्ट राइट वाले हैं कोई भी एक पॉइंट पे लगा देंगे। मैंने ये वायर लगा दिया है मॉड्यूल पे। अब इसको लगाएंगे जो आईसी की 7 नंबर पिन थी उस पर, और नहीं तो ये जो पॉइंट दिया हुआ है मोटा जिस पे प्लस का निशान लगा हुआ है
इस वाले पॉइंट पे लगा देंगे। ये मॉड्यूल की वायरिंग कंप्लीट। अब मैं ये आपको चला के भी दिखाऊंगा, ऑन करके दिखाता हूँ अब। The Bluetooth device is ready to pair. ब्लूटूथ कनेक्ट होके अच्छे से बज रहा है। तो हम किसी भी ब्लूटूथ स्पीकर में इस तरह का मॉड्यूल लगा के और उसे बहुत ही आसानी से रिपेयर कर सकते हैं।